दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और लेटेस्ट वीडियोस पाने के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलिएगा। हाय वेलकम दोस्तों, स्वागत है आपका स्मार्टफोनोलॉजी में। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये एक एडॉप्टर है Xiaomi का Redmi 3S Prime जो स्मार्टफोन है उसका एडॉप्टर है ये। जी हाँ दोस्तों, असल में हमारी लाइफ में एडॉप्टर का बहुत ही रोल है, क्योंकि स्मार्टफोन्स, लैपटॉप्स, बैटरीज, ये सब वो सब बहुत ज़्यादा रोल है इनका। इनको चार्ज करना पड़ता है, इनका एनॉर्मस यूज़ है, जिसकी वजह से बैटरीज भी ड्रेन होती हैं वेरी फास्ट स्मार्टफोन्स की। तो दिन में मुझे लग रहा है दो बार हमें एडॉप्टर्स में डालना पड़ता है बैटरी चार्ज करने के लिए। जी हाँ दोस्तों, तो ये एक टूटा हुआ एडॉप्टर है। इसका एक्चुअली क्या हुआ था, एक पिन टूटा हुआ था इसका, जिसको बच्चे ने तोड़ दिया था। तो इसमें मैंने जुगाड़ क्या बनाया, मैंने इसके दोनों पिन तोड़ दिए। जी हाँ, अब मार्केट में आप जाते हैं एक एडॉप्टर ले जाते हैं आप, लेकिन ओरिजिनल के नाम पे लोग आपको ठगते हैं कि भैया ये ले लो, ओरिजिनल है। लेकिन जब आप घर पे आते हैं तो ओरिजिनल चीज़ जैसा आपको नहीं मिलता फिर प्रोडक्ट। जी हाँ दोस्तों, ओरिजिनल ही है ये, वही एडॉप्टर है जो मैंने जब खरीदा था मेरे स्मार्टफोन के साथ आया हुआ था। तो मैं इसको फेंकना नहीं चाहता था, ये रीयूजेबल है, दोबारा से इसको इस्तेमाल किया जा सकता है। अब इसमें मैंने क्या किया है, ये मैंने पिन तोड़ के इसको, ये देख लीजिए, ये आप देख सकते हैं, ये वायर और जो ये देख लीजिए प्लग आप देख सकते हैं। इसको मैं सॉकेट, पावर सॉकेट में डालता हूँ और इसमें मैं बाज़ाब्ता अपना जो है स्मार्टफोन चार्ज करता हूँ। तो मेरे को फ़ायदा हुआ, 500-600 मेरे बच गए, प्लस एक चार्जर मेरे हाथ में आ गया। मैं जहाँ पे इसको फेंकने वाला था, थोड़ा सा दिमाग इस्तेमाल करके, जुगाड़ जिसको आप कहते हैं, वो करके मैंने इसको फिर से काम के लायक बना दिया। अब करना क्या है कि इसको आप यहाँ से खोलेंगे। यहाँ दोस्तों, आप इसको यहाँ से खोलते समय थोड़ा सा टफ रहता है। जी हाँ, और खोलते समय ध्यान आपको देना है कि आप इसका जो प्लेट है अंदर का, वो टूट ना जाए। एक और चीज़ का ध्यान रखें कि आपकी जो ये प्लेट है वो लाइट होनी चाहिए, मतलब ये ख़राब नहीं होनी चाहिए, ये बिल्कुल सही है। ये केवल अगर आपका पिन टूटा है तो आपको चार्जर फेंकने की ज़रूरत नहीं है। ये देख लीजिए, ये है अंदर जो दोनों पिन्स होती हैं चार्जर की, जो प्लग में आप लगाते हैं, उसका कनेक्शन है ये। इसमें प्लस माइनस या लाइन और न्यूट्रल का साइन दिया होता है, जैसे रेड लाइन में जाएगा और न्यूट्रल ब्लैक। ठीक है, तो यहाँ पे आप छोटे छोटे अक्षरों में देख सकते हैं, लाइन L और N, न्यूट्रल दोनों लगा सकते हैं। तो लाइन में आप रेड वाला डाल दीजिए और ब्लैक न्यूट्रल में डाल दीजिए। चाहे तो ये तार आप छोटी भी रख सकते हैं, और USB केबल जो है, अगर वो आप बड़ी रखना चाहते हैं तो बड़ी लाइए मार्केट से, या मे बी आपके पास रेडीली अवेलेबल होती है। आजकल तो हमारे पास USB केबल्स की भरमार होती है। ये देख लीजिए, ऐसे आप इसको फिट कर सकते हैं। ठीक है, तो ये वायर जो है बढ़िया से सोल्डर कर दीजिएगा। ये निकालते समय थोड़ा खींच गया, निकल गया, इसको अच्छे से सोल्डर कर दीजिए, तो ये आपका चार्जर रेडी हो जाता है। जी हाँ दोस्तों, फिर आप इसको आराम से, बड़े आराम से इस्तेमाल कर सकते हैं दोबारा से। तो आपको फेंकने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, तो आपके पैसे बच जाएंगे और ओरिजिनल चीज़ जो आपकी थी वो आपके पास आपकी बनी रहेगी। जी हाँ दोस्तों, अब इसको मैं दोबारा से वापस पैक कर देता हूँ और इसको तो अब सोल्डरिंग में बाद में कर लेता हूँ। आपको दिखाने के पर्पज़ से मैंने डाला था। ये चल रहा है मेरा, इसी से मैं काम चला रहा हूँ अपने फ़ोन का। मैंने अपने 600 रुपये बचा लिए, अपना फ़ायदा कर लिया। तो मैं सोचा कि आप लोगों को भी इससे ज़रूर फ़ायदा होगा,
एक वीडियो इस पर बना ही लूँ। जी हाँ दोस्तों, ये देख लीजिए, इसको आप इंसर्ट कर लीजिए। ये केबल आप इसमें डाल के इस्तेमाल कर सकते हैं। चाहे तो ये केबल आप छोटा सा रख लो, या अगर बड़ा रखना है तो बड़ा रख सकते हैं। मार्केट में आपको अवेलेबल हो जाएंगी। जी हाँ दोस्तों, आसानी से मिल जाता है मार्केट में। अच्छे से इसमें ये सेट हो गया। देखिए, अब इसको करते हैं बंद। फिलहाल तो ऐसे ही मैं जुगाड़ के तौर पे इसको लगा लेता हूँ, बाद में सोल्डरिंग करवा लाता हूँ मार्केट। अगर आप खुद सोल्डरिंग करना जानते तो अच्छी बात है, नहीं तो मार्केट से ज़रूर करवा लीजिएगा। अपने पैसे बचाइए और अपनी ओरिजिनल चीज़ फेंकिए मत, अपने पास रख लीजिए। जी हाँ दोस्तों, ये है पूरा जुगाड़, आप देख सकते हैं।